सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। तो आज हम थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट बजाने वाले हैं, आपको उन्हें गैस करना है। अगर आपको गैस करना है तो उसे कमेंट में आप लोग है ना कमेंट भेज सकते हैं। तो चलो, फर्स्ट साउंड है ये, आपको पूरा बोलना है, आधा अधूरा नहीं। तो लेट्स गो गाइस। तो गाइस, आपको ये पहले करना होगा, फिर अब हम दूसरा साउंड पे जाते हैं। तो गाइस, अब आप डिस्क्राइब करो सेकंड साउंड। आपको थोड़ी सी हल्का सुनाई देगी। अब आप चलो, अभी आप डिस्क्राइब करो। अब आपको थर्ड साउंड, मतलब फोर्थ साउंड, फोर्थ साउंड, मैं गलती से भूल गया था। अब ये सुनो। अब इसको बताओ आप।